मित्रों नमस्कार, आपका स्वागत करता हूं आपके YouTube चैनल में। चैनल का नाम आयुर्वेदिक पौधों का ज्ञान है। मित्रों, आज हम लोग जिस विषय पर बात करेंगे वह विषय 4 होंगे। मेडिसिनल यूज, पौधा कहाँ मिलेगा, पौधे को कैसे तैयार करें, पौधे का ध्यान कैसे रखें। इन 4 बातों पर बात करते हैं। पिछली बार हम लोगों ने बात किया था वह पौधा बबूल का था। आज हम लोग जिस पौधे के बारे में बात करेंगे उस पौधे को साइंस में कहते हैं ग्लाइसिर्जा गुलेबा, और इस पौधे को आप आम भाषा में कहते हैं मुलेठी। वैसे मित्रों, इस पौधे से आप सब लोग परिचित होंगे। इसका जड़ सुखवा कर पंसारी के दुकान पर भी मिलता है। मैंने जितने भी पौधे के बारे में बात किया है या आगे बताऊंगा, उसमें से ज़्यादातर पौधा सुखाकर पंसारी लोग रखते हैं। आप वहां जाकर खरीद सकते हैं। आइए आपसे मेडिसिनल गुणों के बारे में बात करते हैं। जड़ एवं भुस्तानी तना, दमा, सर्दी, जुखाम, खांसी, अनिलिका के रोगों में एवं अन्य श्वास संबंधी बीमारियों में उपयोगी है। ग्लाइसिर्जा इंजिन सोथहर, कफ निवारण, उल्सर रोधी एवं हिस्टेमीन रोधी होता है। आइए पौधे कहाँ मिलते हैं। यह ज़्यादातर आपको आयुर्वेदिक संस्थान में मिलेगा या किसी नर्सरी में मिल सकता है। हो सकता है किसी बड़े किसान के पास मिल जाए जो इसकी खेती करता हो। आइए बात करते हैं इसका पौधा कैसे तैयार करें। मुलेठी के पौधे को खोद कर उसकी जड़ निकाल लें। उस जड़ को काटें। काटते समय ध्यान दें कि हर कटिंग के बीच में 2 गांठें या 1 गांठ होनी जरूरी है। उसके बाद उसको गमले में या जमीन में डाल दें। उसके ऊपर से हल्की सी मिट्टी डालें जिससे वो गांठें दब जाएं। उसके ऊपर से हल्का सा पानी डाल दें। ये जरूर याद रखें 15 जनवरी से 15 फरवरी तक ही इस पौधे को लगाएं। आप देखेंगे 2 से ढाई महीने में इसका पौधा तैयार हो जाएगा। उसके बाद आप समय अनुसार रीप्लांटिंग कर सकते हैं। यदि मेरी माने तो 4 से 6 इंच का पौधा हो तभी आप इसकी ट्रांसप्लांटिंग करें। पौधे का ध्यान कैसे रखें। पौधे को सामान्य पानी की आवश्यकता होती है। बरसात के पानी से यह पौधा बहुत ही अच्छा चलता है। बाकी पौधे में दीमक लगने की चांसेस ज़्यादा होते हैं। इस बात का ज़रूर ध्यान रखें। समय समय पर दीमक की दवा डालते रहें। आइए हम लोग पौधे को ध्यान से देखते हैं, छूकर महसूस करते हैं। मित्रों, ये मुलेठी का प्लांट है। आप पत्तियों को देखें। इसकी जो जड़ होती है वही इस्तेमाल में ली जाती है। आप देख रहे होंगे, ये देखें, ये देखिए नीचे से ये नया पौधा निकल रहा है। बाकी मैंने आपको पीछे बताया है पौधा तैयार करने की विधि, कैसे आप पौधे को तैयार कर सकते हैं। मित्रों, मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर जरूर करें। थैंक यू मित्रों।